नमस्कार मेरे साथियों, भाइयों और बहनों। जय पीरांदी, जय साईं। स्वागत करती हूँ मैं आप सबका अपने इस यूट्यूब चैनल सट्टे के डमरू पे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। मैं एक बार फिर से आपके बीच में वीडियो लेकर आ चुकी हूँ। आज की वीडियो हमारी बहुत ही धमाकेदार होगी। हमारी इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखना, क्योंकि इसमें आज का प्रसाद होगा। आज का प्रसाद भी बड़ा ही धमाकेदार होगा। जिन मेरे भाइयों को ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए, जिन मेरे भाइयों को ज़्यादा प्रॉफिट की ज़रूरत है, वो हमारे इस चैनल से आकर जुड़े और इस चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। हमारे इस चैनल पर जल्दी से जल्दी 1000 सब्सक्राइबर करवा दीजिए। हम आपको सिर्फ इस चैनल पर सिंगल प्रसाद देना ही चाहते हैं और सिंगल प्रसाद ही हम आपको पास भी करवाएंगे। ये हमारा पूरा आपसे दावा है। और 1000 सब्सक्राइबर होते ही हम आपके लिए एक धमाकेदार सिंगल प्रसाद लेकर उपस्थित ज़रूर होंगे। सिर्फ 1000 सब्सक्राइबर करवा देते हैं। हमारे इस चैनल को इतना शेयर कीजिए कि इस पे 3-4 दिनों में हमारे 1000 सब्सक्राइबर करवा दीजिए। हम आपको टारगेट दे के जा रहे हैं और इस 1000 सब्सक्राइबर होते ही हम आपके लिए, जैसे कि हमने कहा है कि आपके लिए सिंगल प्रसाद लाएंगे और वही पास करवाएंगे, वैसा ही करेंगे। और हमारे टेलीग्राम जो चैनल है उस पे हम अलग प्रसाद डालते हैं। जो मेरा भाई सुबह 5 बजे की घड़ी का प्रसाद लेना चाहता है, टेलीग्राम के चैनल पे जाएं। हाँ, क्योंकि हम डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे के जा रहे हैं। हमारे टेलीग्राम के चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर होते ही उस पर भी हम सिर्फ सिंगल प्रसाद डालना शुरू कर देंगे। और ये हमारा सपोर्ट का प्रसाद है। ये सिर्फ जो हमारा प्रसाद आज का है, सिर्फ 6 जोड़ियों में प्रसाद है और इसी में से लाइव होके जाएगा। अब बात करते हैं आज के वीडियो की। आज की वीडियो में आपको जितनी भी पुरानी खांसी एवं कफ है, आप अपने कफ और खांसी से परेशान हैं, 1000% आजमाया हुआ टोटका अभी आप करके देखिए, मिल जाएगा लाभ। करना क्या है, आपने एक तावे पे 1 गिलास पानी डालिए, उसमें नमक डालिए और उसको इतना उबालें। तावे पे उबालना, रोटियों वाले तावे पे इतना उबालिए कि आधी गिलासी पानी रह जाए। आधी गिलासी पानी रहने के बाद उसको आप एक आधी गिलासी पानी निकाल लीजिए और उसको 3-4 घुट 3 दिन पीजिए रात को सोते टाइम। इससे आपकी जितनी भी पुरानी खांसी है, जितनी भी पुराना कफ है, आपका दूर हो जाएगा। ये हमारा आपसे वादा है, क्योंकि हम ये नुस्खा हमने टोटका अपनाया हुआ है और आजमाया हुआ है। आप भी आजमा के देखिए। आप जितने भी लोग या जितने भी भाई मेरे बहन हमारी वीडियो देखते हैं, यदि किसी को खांसी या कफ से परेशानी है, आपने कहाँ कहाँ से दवाई ले ली, आपको आराम नहीं आ रहा है, तो हमारा यह टोटका ज़रूर अपनाएं। 1000% आपको लाभ मिलेगा और लाभ फ़ायदा ही फ़ायदा होगा, क्योंकि यह टोटका हमने अपनाया हुआ है। हमारे इस चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।